हेलो गाइस, आपकी और मेरी पसंदीदा सुपर बाइक एस2R कितने का माइलेज देती है क्या आपको पता है? अबे मुझे क्या पता, मुझसे पूछी जा रही है बार बार। टेंशन मत लो, मैं हूं ना। आज ऐसे ही कुछ सुपर बाइक्स के माइलेज के बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही और मजेदार कंटेंट के लिए। नंबर 1 पे आता है हायाबुसा जो 15 से लेकर 17 का माइलेज देती है। 2 पे आता है G900 जो 15 से लेकर 17.5 का माइलेज देती है। 3 पे आता है BMW S1000 RR जो 15.6 का माइलेज देती है। नंबर 4 डुकाटी पैनिगाले V4 जो 13.1 का माइलेज देती है। लास्टली आता है एस2R जो 12 से लेकर 15 तक माइलेज दे देता है।